मैं डायलिसिस पेशेंट हूँ। मेरी 2019 से डायलिसिस चल रही है। डॉक्टर हिमांशु वर्मा से मिली, उन्होंने मेरा बहुत अच्छा इलाज किया है। मेरा पूर्व में डॉक्टर साहब ने बताया कि भाई ये भी वर्कशॉप है, उसमें हमने अटेंड की। उसमें डॉक्टर साहब ने बताया कि भाई ऐसे ऐसे इसे चेक करने से स्टेथोस्कोप से चेक करने से ध्वनियों में कुछ चेंजिंग आती है, तो उस स्टेप पे आप जो है हमारे को दिखाओ। ग्राफ्ट में दिक्कत आ गई थी, इसमें आवाज धीमी आ रही थी। डॉक्टर ने बताया हुआ था अपनी एक मीटिंग के अंदर, हमें अगर धीमी आवाज आए, रुक रुक के आवाज आए तो तुरंत हमारे पास आना है। हमें ऐसे ही धीमी आवाज आई रुक रुक के, तो हम हॉस्पिटल में हमें डॉक्टर के संपर्क में आए। मुझे बहुत ही खुशी है कि हमारा एवी फिस्टुला सेल्फ एग्जामिनेशन प्रोटोकॉल दिन ब दिन बेहतर होता जा रहा है और पेशेंट्स उसको और एक्सेप्ट कर रहे हैं। गीता जी इसका एक और लाइव पेशेंट एग्जाम्पल हैं, जिन्होंने अपने फिस्टुला को खुद से ही नैरो होते हुए पकड़ा। वो इस ईवी ग्राफ्ट को रेगुलर बेसिस पे स्टेथोस्कोप से एग्जामिन करते थे। तो डॉक्टर हिमांशु जी की टीम के भी हमारे पास घर पे भी फोन आते हैं कि आप हफ्ते में 2 चेक कराया करो, डेली चेक कराया करो, कभी भी आपको चेंज ना हो तो तुरंत आप हॉस्पिटल में आओ। हम जैसे चेक कर रहे थे परसों, तो इसमें आवाज़ में कुछ चेंजिंग थी, हमने तुरंत डॉक्टर साहब के पास कल आए। जो हम लोगों की पहले की प्रोटोकॉल रही है उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने अपना बीपी चेक किया, इट वाज नॉर्मल एंड शी केम। एग्जामिनेशन पे देखा तो डेफिनेटली उनकी हाथ में थ्रिल नहीं थी, बल्कि पल्स थी। फिर उन्होंने हमारी आज एंजियोग्राफी की है, तो उसका ट्रीटमेंट किया है। डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं। उनका हमने एंजियोग्राम किया, ग्राफ्ट में मल्टीपल पॉइंट्स में नैरो थे, उसका ऑन टेबल ही एंजियोप्लास्टी के साथ वापस से वो डिस्चार्ज हो रहा है। अब इसकी ध्वनि बिल्कुल चेंजिंग है, पहले में अब में बिल्कुल फ़र्क है। पहले बिल्कुल धीरे धीरे धीमी थी, अब बिल्कुल ओके चल रही है। डॉक्टर साहब बहुत ही बढ़िया है, वेस्कुलर सर्जन डॉक्टर हिमांशु जी। सो ये अगेन एक मैसेज है पेशेंट्स के लिए कि अगर आप अपने एवी फिस्टुला या एवी ग्राफ्ट को रेगुलर लेवल पे स्टेथोस्कोप से चेक करते रहेंगे तो आपका एवी फिस्टुला बंद नहीं होगा। आप उसको बंद होने से पहले 80-90% की स्टेनोसिस पे पहचान पाएंगे और उस सिचुएशन में उसी फिस्टुला को सही करना आसान होता है।